फ्रेंड्स, इस टाइम हम कर रहे हैं एबीसी की फोर्थ टाइप, दैट इज बर्ड्स एबीसी। अगर मैंने पहले 3 वीडियोस नहीं देखी तो उसको आप देख सकते हैं। पहले में हमने किया था इंस्ट्रूमेंटल एबीसी, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की एबीसी। दूसरी एबीसी में किया था हमने कंप्यूटर एबीसी। तीसरी में एनिमल्स। और आज हम फोर्थ वन कर रहे हैं अटलांटिक पफिन, मतलब बर्ड्स एबीसी। अगर आपने पहली वीडियोस नहीं देखी है तो उसको आप देख सकते हैं पिछली वीडियो से, मेरे चैनल पे जाके। फर्स्ट वन इज बर्ड नेम इज ए स्टैंड्स फॉर अटलांटिक पफिन। अटलांटिक पफिन, ए ट ल ए न ट ई क, अटलांटिक पफिन। प अ डबल फ ई न, पफिन। दैट इज द बेसिक मेथड कि जैसे हम बच्चों को स्पेलिंग याद करवाने हैं, उस फोनिक रीडर के हिसाब से बच्चे को रीड आउट करना और स्पेलिंग को इजीली याद करवाने की, ये दोनों मेथड है। नेक्स्ट इज बोल्ड ईगल। बोल्ड ईगल, ब ओ ल ड, बोल्ड, ई ए ग ल ए, ईगल। थर्ड वन इज सी। सी से वर्ड स्टार्ट होता है चिकन। चिकन, च ई क ए क। और अब देखिए सी और के में क्या फर्क है। सी को हम क पढ़ते हैं, के को किकी क, ए न, चिकन। नेक्स्ट सेकंड वर्ड्स का नाम स्टार्ट होता है क्रो, सी क र ओ व, क्रो। नेक्स्ट फोर्थ वन इज डक, ड अ क और किकी क, डक। एम्पेरर, पेंगुइन, ए म प ए र और एम्पेरर। पेंगुइन, प ए न ग ए ई न, पेंगुइन। नेक्स्ट वन इज फ्लेमिंगो, एफ फ्लेमिंगो, फ ल ए म ई न ग ओ, फ्लेमिंगो। ग स्टैंड्स फॉर गूज, ग डबल ओ स ए, गूज। एच ह्यूमिंग बर्ड, ह अ डबल म ई न ग, ह्यूमिंग बर्ड। ब ई र ड, बर्ड। और सेकेंड वर्ड इज स्टार्ट्स विद एच, ह ए न, hen। आई इबिस, ई ब ई स, इबिस। ज जेबिरियो, जेबिरियो, ज ए ब ई र ए, अ, जेबिरियो। क कीवी, क ई व ई, कीवी। ल ओ व ए, लव, बर्ड, ब ई र ड, बर्ड। एम मैडरियन डक, म ए ड ए र ई न, मैडरियन डक। ड अ क और किकी क, डक। नाइटेंगल, नाइट एंगल, न ई ग ह ट ए न ग ल ए, नाइटेंगल। ऑस्ट्रिच, ओ स ट र ई च, ऑस्ट्रिच। आउल, ओ व ल, आउल। नेक्स्ट इज पेपर, प ई प ए र, पेपर। क्वाटजी, क्वा अ ए ट ए ज ए ई, ए, क्वाटजी। रॉबिन, र अ ब ई न, स, स्वैन, स व ए न, स्वैन। टुकैन, ट अ क ए न, टुकैन। अपूबा, अ प अ प अ, अपूबा। वल्चर, व अ ल ट अ र ए, वल्चर। वॉल क्रेपर, व ए डबल ल क र ई ए प ए र, वॉल क्रेपर। जेनोप्स, जेनोप्स, ई ए न ओ प स, जेनोप्स। येलो वैगटेल, य ए डबल ल ओ व, येलो वैगटेल। व ए ग ट ए ई ल, वैगटेल। जेब्रा फिंच, जिब्रा फिंच, ज ई ब र ए, फ ई न च, जेब्रा फिंच। ऐसे आप बच्चों को इजीली लर्न करवा सकते हैं, स्पेलिंग्स भी और उसको प्रोनाउंसिएशन भी सिखा सकते हैं। अब हम 5th वीडियो के साथ मिलेंगे, दैट वन इज ट्रांसपोर्टेशन एबीसी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज शेयर इट। अब इसका दूसरा पार्ट भी आएगा विद पिक्चर्स कि अटलांटिक पफिन कैसा बर्ड होता है उसके साथ।